डीमार्ट से मैं लेके आ गई हूँ अपने किचन के लिए क्यूट से ग्लास के जार, देख लीजिए। और पता है ये कितने के हैं? चलिए बताती हूँ। सबसे पहले इसका क्लोजर लुक दिखा देती हूँ। बॉटल कुछ इस तरीके की दिखती है, बहुत ही क्यूट सा इसका लुक है। किचन के काउंटर टॉप पे आप इस तरीके से रख सकते हो। अब ना इसको आप माइक्रोवेव में भी यूज़ कर सकते हो। लीक प्रूफ है। इसका कैप कुछ इस तरीके का है। आप ओपन कीजिए, कुछ भी सामान डालिए, इलायची, लौंग, काली मिर्च वगैरह छोटा मोटा सामान डाल के आप इसमें ईजिली रख सकते हो। तो ये मेरे को काफ़ी अच्छी लगी, इसलिए मैंने ली। और एक नहीं, मैंने दो बॉटल ली है। और ये कितने की है? ये जस्ट है 19 रुपीज़ की डीमार्ट से।